कल्लू बेटा वो देख वही है तरबूज, उसे ही हमें तोड़ना है, पर चुपके से तोड़ना पड़ेगा। जा तू सीढ़ी लेके आ जल्दी। यार ये पापा भी ना बहुत आलसी है, सो गए यहीं पे। अरे पापा उठ जाओ जल्दी, चलो तरबूज तोड़ना है। अरे बेटा नींद लग गई थी। अबे कल्लू चुपके से आना। अबे साले ये क्या कर रहा है तू? साले तुझे ऊपर चढ़ना है तरबूज तोड़ने के लिए। ओए साले ये क्या कर रहा है तू? साले बाहर निकाल जल्दी। यार पापा कभी कभी मिस्टेक हो जाता है। अब देखो कल्लू का जलवा, बस कैसे मैं चढ़ता हूँ। साले कल्लू के बच्चे, मेरा पैर नहीं देख सकता है, नीचे है। यार पापा दर्द हो रहा है, रुको मैं आपके मुंह में खीरा दे देता हूँ और इनको बोलो पार्ट 2 के लिए अपने दोस्त का नाम बताने।